A very good morning, children. Have you children? I hope you are fine. So look at this page number 6. Today we have to learn phonic sound of E. आज हम लोग पढ़ेंगे किसके बारे में? phonic sound of E. Sorry, I के बारे में. Today we have to learn phonic sound of I. Okay? चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग. इसके पहले में हम लोग पढ़ चुके हैं ए और ई के बारे में. आज हम लोग पढ़ेंगे आई के बारे में. तो मैं आप लोग को बता दूं कि जो हमारा फोनिक साउंड है बॉबल वर्ड होते हैं. बॉबल वर्ड कौन कौन से होते हैं मैंने आपको बताया था. ABCD में बॉबल वर्ड कौन कौन से होते हैं फिर से बता देती हूँ. मैं फिर से रिमाइंड करा देती हूँ आपको. ए बॉबल साउंड होते हैं हमारे कौन कौन से? ए, ई, आई, ओ, यू. अल्फ़ाबेट्स में AEIOU हमारे बॉबल साउंड होते हैं. उन्हीं को हम फोनिक साउंड कहते हैं. ठीक है. और इसके अलावा जो भी अल्फ़ाबेट्स बचते हैं वो सब कॉन्सोनेंट होते हैं. ये मैं डेली आप लोग इसलिए रिपीट करती हूँ क्योंकि आपके माइंड में रही ये चीज़. ठीक है चिल्ड्रन. चलिए अब हम लोग आगे का पढ़ लेते हैं फोनिक साउंड ऑफ आई. तो आप लोग पहले क्या लिखेंगे? पहले ये लाइन लिखेंगे अपनी नोटबुक में. कॉपी में आप लोग फर्स्ट ये लाइन लिखेंगे. ओके. क्या लिखेंगे आप लोग? PIN पिन. BIN बिन. SIX LID लिड. ओके. फिर आप लोग पढ़ते भी जाएंगे जो बुक में है. ए बिन, ए टिन, द बिग बिन. मतलब एक बिन है. बिन इसको बोलते डस्टबिन को. ठीक है. द स्मॉल टिन, द टिन इज इन द बिन. ए बिन एक बिन है. ए टिन एक टिन है. मतलब इसी के अंदर ये देखिए छोटा सा एक टिन पड़ा हुआ. द स्मॉल टिन, टिन क्या है? छोटा है. द टिन इज जो टिन है इन द बिन किसके अंदर है? डस्टबिन के अंदर है. ओके. नेक्स्ट हमारा है ए फिश. एक फिश है. लुक एट दिस फिश. प्लेट में है. और फिर कैसी फिश है? ए बिग फिश. एक बड़ी फिश है. ए बिग डिश और एक बड़ी सी डिश. मतलब ये जो ये डिश है ना ये. द फिश इज इन द डिश. डिश यहाँ पे बोला गया है प्लेट को. ठीक है. एक बड़ी डिश है. द फिश इज इन द डिश. और फिश कहाँ पे है? डिश के अंदर है. मतलब इस प्लेट के अंदर है. ठीक है. तो इस तरह आप लोग पढ़ लेंगे और पढ़ कर के मैम को ऑडियो के थ्रू वीडियो के थ्रू मैम को सेंड करिएगा. हम देखते हैं कौन कौन से बच्चे कितने बच्चों को बुक रीडिंग आने लगी है. अब हम लोग देख लेते हैं आई से बने शब्द. ठीक है. तो ये आपका ये आपकी नोटबुक में रेड लाइन होती है. रेड लाइन के बाहर लिखिएगा ये सब. ठीक है. ये वाला कॉलम. फिर उसके बाद हेडिंग डालिएगा आप लोग. मतलब हेडलाइन रहेगी आपकी IP. ठीक है. फिर यहाँ से अंडरलाइन रहेगी. आपकी कॉपी में है ऐसा INP. फिर क्या लिखेंगे आप लोग? उसके आगे DIP डिप. HIP हिप.
SIP सिप। आप इसके आगे और लिख लीजिएगा, मेरे इसके आगे स्पेस नहीं है तो मैं नीचे कर रही हूँ, ठीक है। TIP टिप। ओके चलिए, देन नेक्स्ट में आप डालेंगे यदि IN, स्टैंडिंग लाइन ऑलरेडी है आपके उसमें। BIN बिन। FIN फिन। TIN टिन। WIN विन। ओके, नेक्स्ट में हमारा है इल, ILL इल। BILL बिल। FILL फिल। DRILL ड्रिल। WILL विल। ओके, फिर नेक्स्ट हमारा है ICK, स्टैंडिंग लाइन रहेगी। KICK किक। LICK लिक। PICK पिक। TICK टिक। ओके, 3 मिनट बाकी है अभी भैया। फिर आप लोग को क्या करना है इसके आगे, लास्ट लाइन है आपकी IDE, ठीक है। फिर इसमें आप स्टैंडिंग लाइन खींच लेंगे। WIDE वाइड। HIDE हाइड। RIDE राइड। SIDE साइड। ओके चिल्ड्रन, आप लोग को इस तरह से अपनी नोटबुक में लिखना है। और चिल्ड्रन सबसे पहले ऊपर हेडिंग जरूर डालिएगा, फोनिक साउंड ऑफ आई, ठीक है। कैसे डालेंगे, सबसे ऊपर हेडिंग डालेंगे आप फोनिक, PHONIC फोनिक साउंड ऑफ आई। कई बार मेरे बोल रही थी और वर्ड फिसल गया, मतलब आई की जगह ई पे काफ़ी टाइम बार बार रिपीट हुआ है, सो उसके लिए आई एम सॉरी चिल्ड्रन, बट इसका यूज़ ऑफ फोनिक साउंड ऑफ आई है। ओके, तो ये आप लोग अपनी हेडलाइन में डाल लीजिएगा, ठीक है। और जो हम डेली पढ़ते हैं, आप लोग को याद है डेली हम लोग कौन सी पोएम पढ़ते हैं, किसको किसको याद है भाई? आई थिंक सभी को याद होगी। तो चलिए हम लोग पढ़ लेते हैं। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, हाउ आर यू? आई एम फाइन, आई एम फाइन, आई एम फाइन, थैंक यू। एक पोएम हम लोग डेली पढ़ा करते थे, तो कौन सी थी चिल्ड्रन, आप लोग याद है किसी को? कौन सा? शेप्स नेम पे डिपेंड करता है। मम्मी की रोटी गोल गोल सर्कल, पापा की हैंकी स्क्वायर,
हमारी कॉपी रेक्टेंगल, आलू का समोसा ट्रायंगल, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार। याद है आप लोगों को? आई होप आप लोग भूले नहीं होंगे ये वाली पोयम। देन नेक्स्ट में एक और पोयम पढ़ाते थे हम लोग। मम्मी जी की रोटी गोल, पापा जी का पैसा गोल, दादाजी का चश्मा गोल, दादी की बिंदिया गोल गोल, चंदा गोल, सूरज गोल, तुम भी गोल, हम भी गोल, सारी दुनिया गोल गोल। याद है आप लोगों को? और एक कौन सी थी? मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओगी तो डर जाएगी, बाहर निकालोगी मर जाएगी, पानी में डाल दोगी तो तैर जाएगी, सारा पानी पी जाएगी। ओके चिल्ड्रन, तो ये वाली पोयम भी आप लोग को पढ़नी है, आप लोग को याद रहनी चाहिए। आप लोग भूलिए मत कि क्लास में अगर मैम नहीं आती हैं तो आप लोग खुद रिपीट कर सकते हैं मैम का वीडियो सुन करके। ओके चिल्ड्रन, हैव अ नाइस डे चिल्ड्रन, सी यू टुमारो।